नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है पशुपालन गाइड में। आज हम जानेंगे दो मुर्रा भैंस पालन से दिन की कितनी कमाई हो सकती है। एक मुर्रा भैंस एक दिन में 12 लीटर दूध देती है, तो दो भैंस एक दिन में 24 लीटर दूध देंगी। आप अगर 7 के रेट से लगाते हो तो एक दिन का दूध होता है 1440 का। अब इसमें से कॉस्टिंग कितनी है? दो भैंस को 6 किलो खली लगती है, इसका रेट हो जाता है 240 रुपए का। और 8 किलो दाना लगता है, इसका रेट हो जाता है 240 का। और 40 का भूसा और 100 की लेबर कास्टिंग, हरा चारा और मिनरल मिक्सचर और कैल्शियम, इन सब का टोटल कास्टिंग होती है 620 रुपए। आप अगर 1440 में से 620 रुपए भी माइनस करते हो तो आपके 820 रुपए बचते हैं प्रतिदिन। तो आप